तो हाय गाइज, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो दोस्तों आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने इन्फिनिक्स मोबाइल का आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों यदि आप इन्फिनिक्स का कोई भी फ़ोन यूज करते हो, चाहे इन्फिनिक्स हॉट 10 हो, चाहे इन्फिनिक्स हॉट 11, चाहे 9, चाहे हॉट 8 हो, कोई भी आप इन्फिनिक्स का मोबाइल यूज करते हो तो आपको इस वीडियो को कंप्लीट देखना है। मैं आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे सेटिंग बताऊँगा जिसको करने के बाद आपका इन्फिनिक्स फ़ोन का आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाएगा। यदि आपका आवाज़ नहीं आ रहा, चाहे आपका आवाज़ बहुत ही स्लो हो गया है, तो मैं आपको जो सेटिंग बताऊँगा उसको फॉलो करना है। उसके बाद आपका इन्फिनिक्स फ़ोन का आवाज़ बहुत ही तेज़ हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं आपको सेटिंग को बताता हूँ। इसके लिए आपको आ जाना फ़ोन के सेटिंग में। फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद आपको साउंड में आना है। तो चलिए यहाँ पर साउंड में आ जाते हैं। लास्ट वाला सेटिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो उसे आपको जरूर करना है। यहाँ पर आपको मीडिया वॉल्यूम, कॉल वॉल्यूम, रिंग वॉल्यूम, अलार्म वॉल्यूम सभी को फुल रखना है। यहाँ पर चारों को ऑप्शन को आपको फुल कर देना है। इससे भी आपका आवाज़ स्लो हो जाता है, तो इसे आपको डेफिनेटली कर देना है। इसको करने के बाद आपको बैक आना है। उसके बाद आपको आ जाना फ़ोन के डेवलपर ऑप्शन में। यदि आपको डेवलपर ऑप्शन इनेबल नहीं करने आता तो अबाउट फ़ोन में आना है। उसके बाद आपको यहाँ पर बिल्ड नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। डेवलपर ऑप्शन को इनेबल करने के बाद आपको यहाँ पर सिस्टम में जाना है। सिस्टम में जाने के बाद यहाँ पर एडवांस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन दिखाई देगा, तो इसे आपको डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक करना है। डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक बार इसे यहाँ पर ऑन कर लेना है डेवलपर ऑप्शन को। इसको ऑन करने के बाद आपको थोड़ा सा स्लाइड करके नीचे आना है। चलिए मैं उस सेटिंग को दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम का एक सेटिंग दिखाई देता है, ये आपके फ़ोन में बंद होता है, तो इसे आपको ऑन कर देना है। इसको ऑन कर देंगे तो आपका आवाज़ बहुत ही ज़्यादा फास्ट हो जाएगा। 100% वर्किंग सेटिंग है, तो इसे आपको ऑन कर देना है। यह आपके फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाने के लिए दे रहा होता है, तो इसे आपको डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम को ऑन कर देना। इसके बाद आपका इन्फिनिक्स फ़ोन का आवाज़ बहुत ही ज़्यादा फास्ट चार्ज हो, बहुत ही फास्ट हो जाएगा। और आपको अपने स्पीकर को एक बार अच्छे से क्लीन कर लेना है, जो भी डस्ट वगैरह होगा हट जाएगा, इससे भी आपका आवाज़ बढ़ जाएगा। तो दोस्तों यदि आप इन्फिनिक्स फ़ोन को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो मैंने उस पर भी वीडियो बना, आई कार्ड एंड स्क्रीन पर दे दूँगा, जाकर देख सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे नॉलेजेबल वीडियो को मेरे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।